इसी अरे के साथ वो ये आखिरी जिस सवाल आदमी होगा। की निकल पड़ी है उसे आप क्या कह रहे हो? अच्छा, उस विषय में कभी सोचा नहीं यार। हम लोग थोड़ा सा ये, मुझे ऐसा लगता है कि हम जो काम किए हैं, हम काम, घर परिवार, मित्रगण, इसमें से कैसे और आगे निकल सकते हैं, हम लोग यही विचार पुनः पुनः किए हैं, तब जाके गोविंदा गोविंदा और वो हुए हैं। तो जो ये आप लोग ये जो फ्रेंडशिप के तरीके जो नए होते हैं, इसमें आई वाज थिंकिंग टू गिव दिस गिफ्ट टू दिस दैट, सो ही रिमेंबर्स मी, यू नो। तो ये हम लोग को ऐसा लगता है काम मिल गया यार, निकल पड़ी, और क्या चाहिए? और क्या चाहिए यार, ईश्वर ने जो दे दिया उसका सारी जिंदगी हम लोग धन्यवाद देते रहे। सो दैट उषा, विल नहीं जी, आखिरी हो। मेरी मम्मी ने मेरे लिए बहुत पूजा प्रार्थना की। शायद ही किसी मंदिर, मस्जिद या कोई ऐसा चर्च हो जहाँ पे मेरे लिए, मैं 14 साल से 21 साल तक मैं पानी भी नहीं पीता था जब तक हनुमान जी के तिल तेल ना चढ़ा दूँ और शिव जी के जल ना चढ़ा दूँ। तो जो मेरी मम्मी ने मेरे लिए किया, मैं बच्चों के लिए कर रहा हूँ। मैं जहाँ जाया करता हूँ, जिस मंदिर में जहाँ उपस्थिति देने जाता हूँ, वो लोगों के लिए प्रार्थना करता हूँ और सदैव करता ही हूँ। और ऐसा ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि वो मुझसे ज़्यादा आगे निकले और बहुत टॉप पे आए, और वो समय फिर आए जिसमें हम इन फिल्मों के माध्यम से दैविक दैविक कृपाएं उनमें भी देखा करते थे। तो मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि हम उस समय में फिर आए, और वो तब आएगा जिस वक्त वाकई वो दिव्यता की तरफ हम आगे निकलेंगे। अभी तो हम आगे कैसे निकले उस पर पुनः पुनः प्रश्न होते हैं। अच्छा है, वो भी होना चाहिए, नॉट बैड, ऐसे भी होना चाहिए।